हे फ्रेंड्स, वेलकम बैक वंस अगेन टू माय चैनल। ये छोटा सा व्लॉग सैटरडे का है, ये जो भी लास्ट सैटरडे गया है। तो सैटरडे का प्लान कुछ ऐसा था कि हमें लंच पे इनविटेशन मिला था, एक फ्रेंड के यहाँ जाना था। तो लंच भी मैंने नहीं बनाया था सैटरडे को, और अराउंड 5 to 6 o'clock के अराउंड जो हमारे डाउनटाउन के फ्रेंड्स हैं उन्होंने मॉन्ट्रोज़ बीच पे एक बीच पार्टी ऑर्गेनाइज़ करी थी, तो उनके यहाँ जाना था। तो बेसिकली मैंने सैटरडे को सिर्फ ब्रेकफास्ट की कुकिंग करी और उसके पूरे दिन मैं फ्री रही। ये कुछ गिफ्ट्स हैं जो मैंने रात को ही पैक करके रख दिए थे फ्रेंड्स के यहाँ ले जाने के लिए। सैटरडे को हम लोग अराउंड 11:30 निकले थे घर से, क्योंकि फ्रेंड जिनके यहाँ लंच था उनका घर 1 घंटे के डिस्टेंस पे था हमारे यहाँ से बाय कार। सो ऐसा था। एंड सैटरडे को मैंने ये वाली मैक्सी ड्रेस पहनी थी। ये कुछ वीक्स पहले मैंने एक ड्रेस हॉल वीडियो डाला था, तो उसमें मैंने ये ड्रेस आपको दिखाई थी। दिस इज़ हाउ इट इज़, एंड हस्बैंड ऑल्सो कॉम्प्लीमेंटेड मी एंड आई वॉज लविंग दिस ड्रेस रियली। जाओ आंटी।
इसमें नहीं डालो। इसका पानी टेस्ट करो पहले, बताओ इसमें ये यहीं पर डालो, मैं बोतल के रख दूंगा। अभी तो तुम्हारा मेरा और सिया का क्या? सामने से आओ, सामने। तुम्हारे पास नमक है बता? अरे मेरा फोन बज रहा है। उठाओ नेक्स्ट। नमक डाली है। बहुत ही पागल है। अच्छा अच्छा मेरे को लगा आंटी बजा दी, 2 डब्बे ना, बस ये 2 ही डब्बे। हाँ ठीक है। और अमेजिंग एक्सपीरियंस रहा, बहुत अच्छा लगा दोस्तों के साथ ऐसे इतने सारे अच्छे अच्छे चाट ऑप्शंस खा के, और इतना सारा ग्रिल्ड फूड, साथ में पाव भाजी भी थी, उसकी वीडियो मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई हूँ। सो इट वाज़ वेरी नाइस। एंड मम्मी के साथ साथ एक फ्रेंड और हैं, उनके भी पेरेंट्स आए हुए हैं, मॉम डैड, तो मम्मी को भी काफ़ी अच्छा लगा। और वहाँ से हम लोगों ने 9 बजे पैकअप करके हम लोग निकल लिए। तो हम लोग वापस घर नहीं आए, एक फ्रेंड है उनके घर पे ही स्टे किया, क्योंकि सब लोग ज़िद कर रहे थे इसलिए। सो वहाँ से फिनिश अप करके हम फ्रेंड के घर पहुँचे, और वहाँ पे नेवी पियर में कुछ फायरवर्क्स हो रहा था, तो फ्रेंड के घर की रूफ से हमने वो फायरवर्क्स देखा थोड़ी देर। और उसके बाद नीचे जाके मम्मी और सिया को तो सुला दिया था आराम से, और हम लोगों ने फिर रात को बैठ के एक हॉरर मूवी देखी, और बहुत मज़ा आया। दोस्तों के साथ हॉरर मूवी लगा के देखने का अलग ही मज़ा है, क्योंकि हॉरर मूवी के साथ साथ दोस्तों की कमेंट्री जो चलती रहती है, सो इट बिकम्स मोर इंटरेस्टिंग। एंड दिस इज़ हाउ इट वाज। द सैटरडे वाज वेरी नाइस। सो मॉर्निंग में, संडे मॉर्निंग हम लोग वहाँ से वापस आए, तो अराउंड 9:30 to 10 o'clock के बीच में हम लोग वहाँ से निकल गए थे, चाय और कुछ स्नैक्स खा के। तो ऐसा रहा मेरा सैटरडे। और ये सारी क्लिपिंग्स थी मेरे पास उस दिन की, तो मैंने कंबाइन करके आप लोगों के साथ शेयर की हैं। मम्मी को भी बहुत अच्छा लगा, और सिया ने तो बहुत ज़्यादा इन्जॉय किया। और मैंने एक गलती कर दी कि मैं लॉन्ग ड्रेस पहन के चली गई, तो मैं पानी में इतना ज़्यादा इन्जॉय नहीं कर पाई, बट दैट्स ओके। अब अगली बार कभी बीच में जाना होगा तब ध्यान रखूँगी। और ये हमारी कुछ पिक्चर्स हैं, काफ़ी क्यूट पिक्चर्स हैं जो मैंने सारे फ्रेंड्स के साथ ली हैं।